My name is Tahira Naqvi, and I have been in the Urdu program teaching here for the last 18 years, and we have been organizing events like this. We have a Hindi-Urdu program that we are running here. My colleague, Gabriela Elieva, Professor Elieva, could you please stand up for a second? She is the director of the Hindi-Urdu programs, and she's also the Hindi wala here, and there's Rajni who teaches Hindi, and I'm the Urdu person. And these events have been a very solid and permanent part of our program. And today we are gathered here in a sort of impromptu meeting, which Raza and I organized very quickly because he was going to be in town. To remember, to pay tribute to the great Fehmida Riaz. She really needs no introduction, and there are several speakers here who will talk about her. So all I will say is that she was here 2 years ago, sitting right here. Asmi remembers, many of you might remember, some of you might remember. And we were very fortunate to have her. She talked about her work, particularly her translation of Rumi. And it was a touching and moving afternoon. And it now, in retrospect, it seems that we lost her too soon, that those were very precious moments. We have one or two small videos, and we have some pictures of that event. But anyway, welcome, all of you. I'm glad you're here to share these moments of remembering, I can only say that again, the great Fehmida Riaz. I will first ask Shaila Naqvi, Dr. Shaila Naqvi, to come and speak about Fehmida. She was a close friend. Shaila is a physician by profession, but she is a very good poet and a writer, and we are very privileged to have her today with us. Dr. Shaila Naqvi. In Pakistan, they say, Zinda hai Gupto, Zinda hai. And after seeing Fehmida in that movie, I suppose we can say, Zinda hai Fehmida, Zinda hai. She was so alive in that movie that it was felt like just being in her presence. I'm practically saying all the things that she said. Maybe it will be helpful to those of you who didn't understand your Urdu. I met Fehmida as a college student who still lived at home and ate her mother's cooking. Fehmida was only 5 years older than me, but she had published her first two collections of poetry. She had been married, she had a child, she had lived and studied in UK, so she was way more experienced than us. She came back to Pakistan when she was basically arranging to separate from her husband, and we had a small literary group of composed of leftist students, and we collectively fell in love with her, and what was there not to like? She was funny, she was fun, she was bold, she was politically active and anti-establishment. She was everything that my heart wanted to be. So, and overall, she was also very beautiful. I came from an educated, fairly liberal, leftist family, and in spite of that, every meeting with Fehmida opened new ways for me to look at this world and to question my own beliefs and what has assumptions about this world. Fehmida herself had arrived on a literary scene with a bang. The poetry she wrote as a teenager was published in Funoon, which was a very esteemed literary journal edited by Ahmad Nadeem Qasim. This teenage poetry basically broke the ground, as she said, that she directly described the emotions of a young girl. And this has always been attributed to Parveen Shakir. Parveen was my contemporary in college, and so she actually followed in Fehmida's footsteps and kept recreating the same. And then there were clones of Parveen Shakir who kept doing the same. But Fehmida, on the other hand, immediately broke through in her next book, The Badal Darida, or The Hurting Body. I don't know how to say it any better than that. And this book is basically
a seminal work which still remains unmatched in its subject matter. It broke social taboos, it challenged patriarchy, and addressed female sexuality. The courageous manner in which it is handled never overwhelms the beauty of her poetry, and that balancing of artistry against the anguish of her subject remains the hallmark of Fehmida's poetry. In total, Fehmida published 15 books of sensitive, politically aware poetry, fiction, non-fiction, and translations. She basically loved words. She loved languages. And once I was complaining to her that living in New York, I don't hear enough Urdu, and so to write better, I actually sit and I read the novel. And it pleased her. And she laughed and she said, she reads Platt like other people read poetry. Mm-hmm. So she was, of course, a feminist. And after she became 60, she declared that she wanted to be regarded as a crone after Boland's archetype, mature, braver, still speaking out against societal oppression, and she never did slow down. She had supported the liberal socialist promises of Ziaul-Haq's government, and after Ziaul-Haq's coup, warrants were issued for her arrest. She was charged with sedition based on her magazine, and an admirer put up her bail before arrest, and she essentially escaped to India with her husband and children. And she used this tumultuous time of having no home of her own to write a novel, Godavari, and to find the connections of Urdu, Pakistani culture and literature in India. And that, she felt, enriched her poetry and her work immensely. She returned to Pakistan after Ziaul-Haq's plane blew up, and most people think it was from the fervent prayer of all the women who wanted him dead. Fehmida later supported the promise of Benazir's government, and last I saw her, she had a soft corner in her heart for Bilal. So, Fehmida ran an NGO called, which produced books to raise women's consciousness. And it was called Wada Kitabhar. It published books about women, about their bodies, about their reproductive organs, about methods of contraception, and promoted their that they should make a choice of be happy, of joy should be part of a woman's life. And I did not write any of these medical tracts, but I'm proud to say that I had written an essay on the condition of women, which was called Khoi Hui Aurat, the lost woman, and she published that, and that is very nice. And she, once she saw an essay I had written about Iqbal's poetry and the misogyny inherent in that, and she was very happy. She snatched it from me and put it in Awaz also. Fehmida was the breadwinner for her family, which her husband was a political worker and did not make much money. But when she came back from UK, she was offered a well-paying job in an advertising agency, and she gave it up. She said she could not, you know, use her words to support consumerism. And she had learned to make movies for children while she was in UK, but she was never going to be allowed to do that in Pakistan as an avowed atheist. And so, in Benazir's government, she did get some nice job, which I don't recall. But the best thing she did was, she was the final editor for the 20-volume Urdu Lughat, which was a Anjuman Tarakki Urdu job, and many Urdu luminaries have worked their lives on that. But it was the honor belonged to Fehmida to edit the last and put it all together. And that enormous achievement of many, many Urdu people fell like a stone. Like, I have never heard of anybody celebrating that huge job. Her last job was at the Oxford University Press in Karachi, and I knew some friends who worked there, and they told me that Fehmida was seen as a touchstone, that when you didn't know, have a cultural or a literary reference, people would say, go to Fehmida Baji, and she would always either have the answer or direct you how to find the answer. Fehmida was and remained all her life
a person who spoke out against injustices. She was a public intellectual, and she worked to see to improve the society by pointing out whatever was going wrong in it. She protested the extrajudicial killings in which suspects are killed in so-called police encounters. But in a sense, we all understand that these security forces and police are acting like judge, jury, and executioner all rolled into one. And it may seem obvious to everybody here, but few people in Pakistan have the courage to speak out against it because they feel fear same happening to them. In many of these instances, Fehmida was defending the rights of people who belong to her opposing parties, to the righteous parties, the people who did not think highly of her, but she still spoke out against their rights. And I don't want to be very more specific than that. She spoke for the rights of the Hindu and the Christian minority in Pakistan. She denounced the atrocities perpetrated against the Baloch and the Shias by the army and the army-supported militias. When she spoke against female genital mutilation, which is also practiced by a small Muslim sect in Pakistan, the men from that community came and surrounded her house and raised slogans against her and really basically scared her. And she told me that she felt as threatened as when a police cadre had come into her house in Ziaulhaq's days and had rummaged through her belongings with a warrant. But I think speaking out when you feel threatened is the definition of bravery. So my friend was really brave. She threw herself wholeheartedly in whatever she did. And then she would talk very, very excitedly about her work. She translated the Farsi poetry of Farooq Farooqzad. And her description was that Shehla, she was in this room with me. That room was, she had a fairly nice apartment, but very, very unadorned, very clean. So the bedroom had a big bed, and she used to read on it and recline and write on it. And then I gave her a laptop desk so she would not strain her shoulders. And when I would visit, all the ashtrays were quickly emptied and the windows were open, so I would be able to breathe. So she had developed diabetes, and I could not take her chocolates or mithai. So I would go with kebabs and flowers. And so this was our time. When she was writing about Farooq's poetry, and she said the Farooq was in this room with me, she translated her ghazals and her nazm in the same behar that Farooq had used. Wow. Obviously, when you were translating from Farsi to Urdu, it is possible, but I mean, she took that much care in keeping it close to the original. She also left some rather unfamiliar words of Farsi in those translations. And she said that they were so beautiful, and so many words of Farsi have made their way in Urdu. Maybe these will also be accepted by the Urdu writers and speakers. She was the first person to translate the Masnavi of Jalaluddin Rumi in Urdu. And her description for that, one thing I say, it had various references, religious and Sufi references, which were alien to Fehmida. She threw herself in researching and reading the background. So she never did anything halfway. She was not a religious person, so she didn't know the religious references, the Sufi references, which Rumi was alluding to, and she threw herself in that and learned everything that was alien to her just to make that translation. And her description was that I hum his couplet and then they come to me in Urdu. She had also translated the poetry of Sheikh Riaz from Sindhi to Urdu, who was a modern Sindhi poet. But she was most proud of her translation of Shahju Risalu, which is the poetry of Shah Abdul Latif Bhittai, because that poetry is in ancient Sindhi. And as she put it, most of the modern Sindhi speakers cannot understand that well either. She received a lot of awards from the Human Rights Watch, the Sheikh Riaz Award from Sindh government, the Pride of Performance from Pakistan government, the Kamal Fun Award, Lifetime Achievement Award from Academy of Letters Pakistan. She was invited by Penn
literary organization, USA, Asia Society, NYU, Halka Arbab Azawq, New York, and she received a Khwaja Ahmad Abbas Award and Ali Sardar Jafri Award by Urdu speakers in the United States. In spite of whatever I've said about her, I believe she was never accorded the status in Urdu literature that she truly deserved as a poet who twice broke ground in Urdu poetry. Her work was compared to other Urdu women poets. It was not compared to all Urdu poets. And I can only say that this is the patriarchy of Pakistan which could not, you know, hurt some male poet's ego by putting her at a higher status than him. She was a public intellectual in a traditional patriarchal society with an official aversion to new ideas and under a repressive military regime most of the time. She did not have any group supporting her because she spoke the truth. And when you speak the truth, there's always somebody who doesn't like it. And she left behind two daughters. One is a lawyer in the UK and another is a surgeon in Pakistan, where Fehmida, in whose home Fehmida died. Fehmida had a son who died in USA. He drowned while swimming. And for a year, she could not write any poetry. But she rallied and then she continued her efforts to improve the society that she belonged to and that she loved in spite of all her shortcomings. Thank you. Yes, thank you so much, Bahut Shukriya Shahra. That was really nice. And it gave glimpses of their personal relationship as well as your appraisal as a poet of another poet, which is always nice. I would like to ask Hassan Mushtaba now to come up and give his remembrance of Fehmida. Hassan is in, as you might know, is an exiled Pakistani poet, journalist, writer, songwriter, human rights activist, great poet, wonderful friend, and I'm so happy and so grateful that you are here today. 1970 की दहाई की एक सितंबर की बरसातों के वो दिन मुझे आज भी याद हैं जब मैं पहली बार मैंने फेहमिदा रियाज़ को उसकी शायरी पढ़ते सुना था बसंत हाल हैदराबाद में. मैं वो मौका था जमहूरी कुवतों की कॉन्फ्रेंस के नाम से एक जलसा था जब बसंत हाल से बाहर दरख्तों में रूपोश कोयल की आवाज में बसंत हाल के अंदर फेहमिदा अपनी नज्म पढ़ रही थी. हाँ अभी अकेलापन है तन्हाई की उलझन है. हाँ अभी अकेलापन है तन्हाई की उलझन है. जब चुप चुप करे तमाशा जब चुप चुप सुने कहानी फिर फौज के बूट तले है पूरब की घायल धरती. फिर फौज के बूट तले है पूरब की घायल धरती और देश के सब चोरों को इन पिटे हुए मुहरों को. इन देश के सब चोरों को इन पिटे हुए मोहरों को फिर जश्न मनाते देखें शहनाई बजाते देखें कुछ जीसा मतलाता है और यही ख्याल आता है कमरे में बड़ी घुटन है एक दबी दबी उलझन. कमरे में बड़ी घुटन है एक दबी दबी उलझन है पर इस कमरे से बाहर घन घन बादल गरजा है क्या टूट के मी बरसा है धुंधलाई हुई है सड़कें जैसे कुछ सोच रही. धुंधलाई हुई है सड़कें जैसे कुछ सोच रही हैं जुग बीते समय ने ढाली चांदी की नई कठाली. जुग बीते समय ने ढाली चांदी की नई कठाली जन्मों के कर्म पिघले हैं सब दीन धर्म पिघले हैं अब धर्म का रूप नया है सारा पहरू नया है. मस्जिद मस्जिद ये नमाजी सजदों में पड़े ये गाजी. मस्जिद मस्जिद ये नमाजी सजदों में पड़े ये गाजी. गर्दन तो उठाकर देखें नजरें तो बचाकर देखें जिस संत झुके हैं माथे संत कहाँ है काबा मेंबर पे नहीं है मुल्ला ये तो एक टैंक खड़ा है और टैंक के पीछे धन है और टैंक के पीछे धन है इस देश में बड़ी घुटन है. फेहमिदा ने इसे कहा था कि टैंक के पीछे गन है मगर दानियाल वालों ने इसे जो है इस टैंक के पीछे धन कह दिया. बात एक ही है और आज भी सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं और आज भी सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं. कल बंगाल था आज बंगाल नहीं तो बलोचिस्तान है कराची समेत सिंध है पख्तूनख्वा और वाना वजीरिस्तान है ओकाड़ा मिलिट्री फार्म्स के किसान हैं
और मुल्ला मिलिट्री नेक्सस वही है जिसे फहमीदा रियाज ने अपनी नज़म पत्थर की जुबान दो में यूं लिखा, पत्थरों पे दमकता अकेला लहू झिल मिलाता लहू बह रहा है। पत्थरों पे दमकता अकेला लहू झिल मिलाता लहू बह रहा है, मेरे बेटे यहाँ दीदावर कौन है जो नजारा करे दामन को। लेकिन वो जुल्फकार अली भुट्टो का दौर था जो के जमहूरी दौर कहा जाता है, लेकिन असल में वो एक पॉपुलर डिक्टेटर की नीम फौजी और नीम सिविल हुकूमत थी। लेकिन मैं 4 जुलाई 1977 की नीम शब से पहले वाले भुट्टो की बात कर रहा हूँ जो मेकावली का भुट्टो था। मैं 5 जुलाई 1977 के बाद वाले भुट्टो की बात नहीं कर रहा क्योंकि मंसूर के सफर पर रवाना हुआ। उमरीस्त के आवाले, उमरीस्त के अफसाना, मंसूर कौन शुद मन अज सर चलवा व तहम दार रसन रहा, कि बहुत जमाना हुआ मंसूर की आवाज पुरानी हो गई, अब आओ के दास्तान दार रसन को फिर आजमाए सरमत शहीद, सूफी सरमत शहीद का। तो फहमीदा ने 1974 में 23 मार्च नज़म लिखी, 400 है बड़ी दहशत का समा, किसी आसिब का साया है यहाँ, कोई आवाज सी है फातिहा खां, शहर का शहर बना गोरिस्तान, न कोई चेहरा, न कोई चेहरा नहीं जुज ज़ेर नकाब, न कोई जिस्म है जुज बे दिलो जां, उल्मा दुश्मन फहम तहकीक, करदनी शेवाए दानिशमंदा, सब्स खत आकबतो दी के असीर, पारसा खुश तनो नोखेज जवां, शायर कौम पे बन आई है, किस्ब कैसे हो तसव्वुफ में नहां, पारसा खुश तनो नोखेज जवां, और आंख में है जिल्लत उरियां, ये जन नगमा गर वो इश्क शुआर, यासो हसरत से हुई है हैरान, किससे अब आरजुए विसल करे, इस खराबे में कोई मर्द कहाँ। जाहिर है कि जमात इस्लामी वालों से नहीं करना, ये अजीम फेमिनिस्ट औरत मर्दाना समाज के सियासी और जहनी खसीपन पर क्या हमला करती है। फकत एक साल कबल इसी दिन 23 मार्च उसी कंपनी बाग रावलपिंडी में, जब हज़्बे मुखालिफ यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट के जलसे में जिसमें ज्यादातर तादाद नेशनल अवामी पार्टी के पख्तून कारकुनों की थी, और एक और जलियान वाला बाग हुआ था जिसमें पश्तो शायर और लीडर अजमल खट्टर के बेटे ने उसकी गोद में दम तोड़ा था। फिर उसी साल इसी मार्च में बलूचिस्तान में अताउल्लाह मेंगल की हुकूमत खत्म करके बलूचिस्तान में फौज कशी की गई। मुझे याद है जब कैटरक हाल कराची में योम बलूचिस्तान मनाया गया था, अताउल्लाह मेंगल वहाँ मुकर्रर खास थे और उन्होंने कहा था कि वो अब भी मुल्क की सालमियत पर यकीन रखते हैं, अगर पाकिस्तान टूट गया वो बलूचिस्तान का नाम पाकिस्तान रख देंगे। इस जमाने में अगर आवाज़ें थी तो हबीब जालिब की थी, सिंधी शायर इब्राहिम मुंशी की थी, पंजाबी शायर उस्ताद दामन और पंजाबी शायर गुलाम मोहम्मद हाशमी की थी, जिसने कहा था किसे ने पुलाव खादा किसे ने नान खादा, शबाशे पुट्टो साहब दे हाजमे नो जिन्हें अद्धा पाकिस्तान खादा। फैसलाबाद के बाबा उबैर अबू जरी भी थे जो कहते थे, सफीनों को मौजें नहीं रोक सकती, वली खां को फौजें नहीं रोक सकती। बलोची शायर गुल खान नसीर था, पश्तो शायर अजमल खटक था, उर्दू शायर सिर्फ फहमीदा रियाज थी। ये तो बहुत बाद में लाशक अजीम फैज साहब ने फरमाया, खून के धब्बे धुलेंगे कितनी बरसातों के बाद। धब्बे कहाँ भाई, ये तो 7 दरिया थे बेआसरा वो यतीम बंगालियों के लहू के हम पे ठहरे जो नबी इतनी मुलाकातों के बाद। और फिर हुआ अजीज हम वतनों अस्सलाम अलैकुम, और मुल्क पर पड़ा जियाउल हक का मनहूस साया जो आज भी मुंडरा रहा है। फहमीदा रियाज बैठी रही लेकिन कब तक, मेरे दिल में मुसाफिर हुआ फिर से हो सादर के चला वतन हो हम तक। ये 1980 की दिहाई की अखीर थी लेकिन मुल्क पर अब तक मनहूस साया जनरल मोहम्मद जियाउल हक का था। उन्हीं रातों और दिनों के बारे में अहमद फराज ने अपनी मशहूर नज़म शेर आशो में लिखा था, सहमी दीवारों में सायों जैसे रहते हैं, इस घर में आसिफ बसा है आमिल कहमल कहते हैं। तो कुछ हमें कुछ आमिलों ने यह भी बताया कि फहमीदा रियाज हिंदुस्तान से जलावतनी खत्म कर वापस आई है और कहती है कि वो उर्दू वालों से ज्यादा सिंधियों की शायरा है।
और वो चाहती है कि सिंधी अदीबों और शायरों से मिले, उनके दरमियान बैठे, ज़ियाउल हक की हाथों सारी विपता सिंध के साथ हुई थी। अब ज़ियाउल हक बिल्कुल जिंदा थे जब फहमीदा वापस आए, पर 88 अर्ली जो थी उसमें पाकिस्तान ज़ियाउल हक और दरमियान बैठे के ज़ियाउल हक की हाथों सारी विपता सिंध के साथ हुई थी। फहमीदा ने दौरान जलावतनी पाकिस्तानी अदब और समाज पर एक किताब पाकिस्तान सोसाइटी एंड लिटरेचर लिखी थी, जिसमें उसने सिंधी अदब और अदीबों, खासतौर सिंधी मुजाहमती अदब और अदीबों शायरों का जिक्र बड़ी अहमियत से किया था। मुझे याद है जब यह किताब दिल्ली से स्मगल होकर कराची पहुंची थी तो मेरे सिंधी दोस्तों अयाज अबड़ो वगैरह ने यह किताब दस्ती सिंध के शहर शहर गाँव गाँव जाकर दोस्तों को बेची थी। फहमीदा का सिंध और सिंधियों से इश्क था, न फकत उसका शोहर जफर उज्जल सिंधी था, बल्कि मैं कहूँगा सिंधी अदब या सिंध के हकूक की तहरीक फहमीदा की शायरी और उसमें उसकी जदोजहद या उसके भाग या हिस्सा लेने के जिक्र के बगैर नामुकम्मल कहलाएगी। आ मेरे अंदर आ मेहरान के पवित्र पानी, आ मेरे अंदर आ, ये फहमीदा ने कहा, आ मेरे अंदर आ मेहरान के पवित्र पानी, ठंडे मीठे मटियाले पानी, मटियाले जीवन रंग जल, धो दे सारा क्रोध कपट, शहरों के दिशाओं का सब छल, यूं सींच मुझे कर दे मेरी मट्टी चल थल। ये वो जमाना था जो फहमीदा की अपनी मादरी जुबान बोलने वालों, जिनमें जिन्हें मैं उर्दू बोलने वाले सिंधी कहता हूँ, के माँ बहन ऐसी बातें करना कुफर समझी जाती थी और वक्त की हुकूमतों की नजर में उस मुल्क की सालमियत के मुनाफी जुर्म। फहमीदा इसी नजम में कहती है, फहमीदा इसी नजम में गोया धमाले डालती नजर आती है, कहे तेरे चरणों में देश झुकाती एक अकेली जान, तेरे चरणों में देश झुकाती एक अकेली जान, मेरे साथ जो कोई मीत नहीं, कोई रंग रूप कोई प्रीत नहीं। आगे चलकर कहती है, वो धर्म जो कहता है मिट्टी मेरी बहन है, वो धर्म जो कहता है मिट्टी मेरी बहन है, जो मुझे सिखाता है सागर मेरा दुश्मन है, हाँ दूर कहीं आकाश की ऊंचाई से परे रहता है खुदा, इतना रूखा मिट्टी से जोड़ नहीं जिसका, इतना रूखा मिट्टी से जोड़ नहीं जिसका, सब नाते प्रीत और बैर के उसके उसके कारण मैं कैसे तोड़ूं, मैं मिट्टी मेरा जन्म मिट्टी में मिट्टी को कैसे छोड़ूं। ओ महान सागर सिंधु तो सदा जिए, और जिए तेरे पानी में, तेरे पानी में फिसलती मछलियां शांत सुखी जो ही, तेरे पानी में नाव खेले तेरे बालक सदा जिए, और पालन ओ पालन हार हमारे धरती के रखवाले, अन्नदाता तेरी धरती नरम रतेली, मेहरबान सिंध की धरती सदा जिए। एक ऐसा जमाना जो न फकत पुर आशोब था पर खून आशाम भी था, जब उर्दू फौज और मरकजियत यानी सेंट्रिज्म वो या इस्लाम के छठे सातवें आठवें रुकन बन गए थे, तो तब उर्दू में हिंदी का बनाव सिगार लेने लिए अपनी जमीन और सिंधु दरिया को अपने रगों में खून की तरह लिए, कलम के दवात से कागज पर बखेरती है नौजवान लड़की सिगरेट के लंबे कश लगाती खड़ी थी। उस वक्त वन यूनिट था और डाक के लिफाफे पर भी मगरबी पाकिस्तान की जगह लफ्ज सिंध लिखना जुर्म था, टिका खान की तरफ से जुर्म था, मुल्क दुश्मनी था। उस वक्त ये लड़की अपनी दूसरी सहेलियों अनीस तफजुल वगैरह के साथ मकामी सब मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर जनरल टिका खान की तरफ से सिंध के स्कूलों में से सिंधी जबान का मीडियम खत्म करने के खिलाफ जुलूस में हिस्सा ले रही थी। टिका खान ने सिंधी मीडियम इसलिए खत्म किया कि उसका बेटा सिंधी सब्जेक्ट में फेल हो गया था। अयूब खान के हाथों कराची यूनिवर्सिटी के शहर बदर किए गए तालिब इल्म रहनुमाओं मेराज मोहम्मद खान, हुसैन नकी, फतेहयाब अली खान और दीगरान के हैदराबाद में इस्तकबाल करने अपनी माँ से चोरी छुपे घर से निकली थी कि माँ ने आकर धर लिया था। और तब भी जब कितने ही सिंधी शायर भी अपनी दुश्मनी उर्दू के साथ दिखा रहे थे, लेकिन यहाँ एक उर्दू शायरा खड़ी थी, गाड़ी दलदल फड़क रही है, गाड़ी दुलदुल फड़क रही है जैसे कच्ची कोक, गाड़ी दुलदुल फड़क रही है जैसे कच्ची कोक, कोक से उगता मांस सांत के जन्मे सिंधी गबरू, तेरा मुखड़ा लाल काली आंखें खोल, सन्नाटा ही सन्नाटा है मुंह से कुछ बोल, बाकी है दो हाथ जन्मों की दुलदुल की शक्ति जन्मे दौड़ रही है, जो लोहे से तेरा रिश्ता जोड़ रही है। वो बात जो एम्पियर फिर वो मजाजी होके हकीकी 70 साल में नहीं समझ सकी, वो 70 साल में नहीं समझ सकी, वो बात फहमीदा ने तब भी यूं ही समझाने की कोशिश की थी जो बात कुरतुल ऐन हैदर के आफाकी नावल आग के दरिया के आखिरी बाब में मुहाजर नाम से है।
फहमिदा ने अपनी नज्म महाजर में लिखा, क्रोध कपट से भरे बोल, क्रोध कपट से भरे बोल, बोल हमारे बड़ों के ऊंचे ऊंचे कड़े बोल, धरती की छाती पर नाच रहे हैं बड़े बोल, बोल हमारे बड़ों के मांस के कुलबुल कीड़े, तेरी मांस को खाते जाएं पत्ते जाएं, दूर सिंध के जंगल बोले साए साए गर्म अंधेरे, जंगल बोले साए साए सिंधड़ी के सवराए बदन से कब से फूट रहा है पसीना, इस गाड़ी खारी भूखी पहचान अगर तुझको मिल जाए, क्यों फिर कोटी बात तेरे होंठों पे आए, क्यों फिर लाल रुतों में तू पीला पड़ जाए, क्यों फिर मुखट पर सचकर फूल तेरा कुमलाए, क्यों फिर तेरी उठान तेरी काया से जलाए, क्यों फिर तेरा इंसानी मुखड़ा मुरझाए। और फिर और जब जुल्फकार अली भुट्टो की हुकूमत ने 1975-76 में 40 से जायद सिंधी किताबों और जरीदों पर पाबंदी डाली और कई एडिटरों सिंधी लिखारियों और शायरों पर डिफेंस ऑफ पाकिस्तान रूल्स के तहत मुकदमा दाखिल किए गए और जेर बंदिश जरायद और किताबों के मवाद का जायजा लेने को जो एक ट्रिब्यूनल बनाया गया जिसका सरबराह काजी अकबर था, तो सिंधी शायरों और अदीबों उनकी किताबों जरायद और तहरीरों के दिफा में उस ट्रिब्यूनल के सामने फहमिदा रियाज पेश हुई थी। तब भी जब मुल्क में जियालहक की आमरियत थी तो मशहूर जाम साकी केस में भी जाम साकी के दिफा के गवाह के तौर पर खसूसी अदालत में के सामने फहमिदा रियाज खड़ी हुई थी। फहमिदा ये भी नहीं था कि महज सिंध दोस्त और सिंधी दोस्त शायरा और अदीबा थी, सबसे बड़ी बात वो एक इंसान दोस्त एक्टिविस्ट थी, हर मजलूम का साथ देने को हमातन तैयार, जैसे हमारे शायर शेख हयाज ने कहा था, जिस पर भी हुआ जिस जा भी हुआ है वो मुझ पर जुल्म हुआ यारो, जिस पे भी हुआ जिस जा भी हुआ है वो मुझ पर जुल्म हुआ यारो, जिस पर भी चला जिस जा भी चला जो खंजर भी मेरी छाती पे वो वार हुआ महसूस मुझे, जिस जा भी कोई आजाद हुआ और तो गुलामी का टूटा जिस जा भी भला मैं यूं समझा वो मेरी गर्दन हल्की हुई। लेकिन उसकी शायरी में किसी किस्म की नारेबाजी नहीं बल्कि अयास की तरह ताजा फिक्र थी और आर्ट था। वो कभी मार्क्सवादी थी और मार्क्सवादियों की जदोजहद का हिस्सा थी और उसने एक नज़म मार्क्स के नाम की थी, ना तो ना वो कोई अवतार पैगंबर ना जग का रखवाला, अपने ही जैसा एक इंसान था घबरी दाढ़ी वाला, वो भी जिंदा था धरती पर हुई ये बात पुरानी, वो भी जिंदा था धरती पर हुई ये बात पुरानी, पुरानी मर खप गया बरस बीते वो बुढ़ा नसरानी, देखती आंखें देख रही हैं क्या है होने वाला, पूरब से लेकर पश्चिम तक धड़क रही है ज्वाला, काली धरती फाड़ के सूरज जहां जहां निकला है, आदमियों ने तड़प तड़प कर तेरा नाम लिया है, यूं तो समय रुके नहीं रोके पर ऐसा भी हुआ है, उड़ती सदी ने पल भर थमके मुड़के तुझे देखा है, एक इंसानी नस्ल ने तुझको रह ले कर सोचा है, एक नस्ल ने हाथ उठाकर तुझे सलाम किया है। मैं जब लंदन में हाईलाइट्स किया था जब मार्क्स दफन है, वहां मुझे मार्क्स से ज्यादा फहमिदा और उसकी ये नज़्म याद आई थी। वो वही हैदराबाद था जहां तब इस 30 साल लड़की ने अपना सफर शुरू किया। अब ये नसल सदी का किस्सा है जब उसकी नज़में हैदराबाद शहर के गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज के हॉस्टल से पोस्ट होकर अहमद नदीम कासमी के अदबी जरीदे फनून में छपने लगी, हैरान कर देने वाली नज़में, लेकिन मोल सरी की खुशबू जैसी जैसे कब किसने रोका है, ये मेरी सोच की अनजान कुंवारी लड़की, ये मेरी सोच की अनजान कुंवारी लड़की, गैर के सामने कहने से कुछ शर्माती है, अपनी मुबहम सी इमारत भारत के दुपट्टे में छुपी सर झुकाने को हुए कतरा के निकल जाती है। या फिर मेरे चमेली की नर्म खुशबू हवा के धारे पे बह रही है, मेरी चमेली की नर्म खुशबू हवा के धारे पे बह रही है, हवा के हाथों में खेलती है तेरा बदन ढूंढने चली है, अब सो जाओ और अपने हाथ को अपने हाथ में रहने दो, अब सो जाओ और अपने हाथ को अपने हाथ में रहने दो, तुम चांद के माथे वाले हो और अच्छी किस्मत रखते हो, बच्चे की सी भूली सूरत अब तक जिद करने की आदत, कुछ खोई खोई सी बातें कुछ सीने में चुभती बातें अब उन्हें भुला दो, सो जाओ और मेरे हाथ में अपने हाथ को रहने दो। या फिर सच्चाई उल्फत खरीदारी मट्टी के कमजोर खिलौने पल भर में जाते हैं टूट फिर भी दुनिया कितनी हसी है, ऐसी मुकद्दस जैसी मरियम, ऐसी मुकद्दस जैसी मरियम, ऐसी उजली जैसी जैसे जूझ
अपने दिल की बात को हमने रात बहुत समझाया, पहलू बदले बिस्तर में वो दिल का दर्द दबाया, हंगामों में उसे बुलाया, लेकिन जब भी लौटे बोझल कदमों और अनजाने में दिल भर आया। एक है ऐसी लड़की जिससे तुमने हंसकर बात न की, कभी न देखा चमके उसकी आंखों में कैसे मोती, कभी न सोचा तुमसे ऐसी बातें वो क्यों कहती है, क्यों इस इंसान सड़क पर उसे अकेला छोड़ दिया, उसका दिल तो अच्छा दिल था जिसको तुमने तोड़ दिया। वो कुछ नादम वो कुछ हैरम रास्ता ढूंढा करती थी, धरती धूप में अपना बेकल साया देख के हंसती थी, अक्सर सूरज डूब गया और राह में उसके शाम हुई। फेहमिदा रियाज ने पता नहीं ऐसी गुलाब शायरी को पत्थर की जुबान का नाम क्यों दिया था, तुझको पैगाम भेजती हूँ तो आके देखे तो कितना खुश हो, कि संग रेजे तमाम याकूत बन गए हैं, दमक रहे हैं, गुलाब पत्थर से लग रहा है। और फेहमिदा जो मार्शलाओं से लड़ती रही, सिविल और फौजी आमरों से लड़ती रही, मगर कभी नहीं मर सकी, अगर उसे कोई मार गया तो उसके बेटे कभी की नाजानी होती। थैंक यू। We are so lucky that while we were taking that deep breath, we were joined by Vina Safar. So glad she's here. So this is Vina Safar, and author, journalist, activist, founder of Aman Ki Asha. Not anymore? No, I was not a founder. Not a founder. Okay, you were a part of it. She's just humble. She is. Yes, she was. It happened. But she's a very important person in terms of all of the things that Fehmida represents for us, for women as well as for men, as well as for Pakistan. And we are very fortunate to have her quite by accident today, right? Raza moved you in this direction, yes. So please welcome Vina, and she will talk about her experiences with Fehmida, or give a little tribute to Fehmida, anything you like. So I just happened to speak to Raza, I think yesterday or day before, and told him I was coming to New York for this film screening tomorrow at the Lincoln Center, actually. If anybody wants to come to that, please do. It's at 3 p.m. And that's something that Fehmida Khala, as I called her, Fehmida Khala, would, you know, definitely have supported. The film is called Reason, and that is something that I think would have been very, very dear. So, just to let you know, I know Fehmida Riaz as Fehmida Khala because since I was a child, she was a visitor to our house. My parents, Dr. Sarwar, Zakia Sarwar, some of you, Musudadar is here, and old friends, some of you know. And our house was like a kind of a place where there were a lot of mehfils and poets and writers and artists would often drop in. They would just call and say, are you home? And then they would just come, and Fehmida Khala was one of them. So of course my childhood memories of her are always very, you know, she's always very bright, sparkling. She often smoked, and so did my father. We always tried to get him to stop, and she would come and encourage him to smoke. And other things that maybe probably shouldn't be sorry. You can. So they were also drinking buddies, I guess. So she was very much a part of my childhood, but I never knew, you know, Fehmida Riaz's importance in the world of literature, in the world of politics, because, you know, for me she was just Fehmida Khala, this bright, bubbly, cheerful, you know, aunt who used to come to our house and, hang out with all the other people who were hanging out there. And they would include people who encouraged her in her life. So I want to actually just, I spoke to my mother yesterday about this, and I said, you know, I don't really remember those, because I was very little, we used to be sent off to bed. And so right after she came back from the UK to Pakistan, and that was the time that she was struggling to find a foothold in Pakistan, and our house was one of those places that she found a safe, comfortable environment that she could to be at. And the people who were there, who encouraged her, my mother tells me, were people like Faiz Saab, like Jalib, like Sayyid Mohammad Jafri. Sipti Hasan was also one of her mentors and who encouraged her a great deal. That was the time when she was searching for her bearings. And there were a lot of political discussions on, you know,
at that time, feminism as such maybe wasn't a word that was discussed as such, but issues related to women and the independence of women was very much, I think, a part of the discussions at the time. And my father and these other people that I mentioned, the other friends that I mentioned, these poets, were very much supporters of that kind of feminist independence. And sometimes, at that time, her daughter from her first husband would sometimes, she would sometimes bring her, and her mother, she was very close to her mother. Her mother was a very strong woman who supported her. She sometimes would come with her as well to our house. My mother says, I don't have memories of that, but I'm just sharing that memory of her. And I think my understanding of Fehmida Khala, really of her importance and all, you know, grew as I came into sort of the world of journalism and politics and all that. And I know that she went, and I'm so sorry, Hassan, that I missed your talk, and I don't know if I've missed Raza. Not yet. Oh, good. Good, good. Because when she, because I know there was this whole thing when she went to India, she went and she, you know, but she wrote that a lot later, and I'm so glad that Asmi is here, and I hope that you will say a few words also, because that's tough. But I'm so glad that you came, and I know you have a lot of first hand experiences of Fehmida Khala also. And so when she went to India, and the reason she went to India, as probably has been discussed already, is because the General Zia military regime, the dictatorship, filed sedition cases against her, and her husband was imprisoned, and she was she went to India on the pretext of a mushaira, and then she stayed there. And I was so happy to see on 14th of February this year, Friends in India had such a wonderful tribute for Fehmida Khala on the 14th of February, which is Valentine's Day, which is the day of love, which I think in a way she embodied for so many people. And if you go to Facebook, to the Pakistan India People's Forum for Peace and Democracy Facebook page, PIPFPD, you'll see that video you know, of the event organized by people like friends like Sayyid Ahmed and I don't remember all the names of all the people, but they were people who met her right when she went to India. And actually, I do have it noted down. Subodh Lal, who was one of the first people to support her in India, who was then a government servant, and he talks about how he met her at a mushaira, and then he met her at another mushaira in Ambala, where he was stationed at the time. And he says that Fehmida was, I find it hard to say Fehmida, so I'm going to just say Fehmida Khala, because that she was looking for her son Kabir, and she was calling Kabir, Kabir. And Subodh Lal's son happened to be also called Kabir. And Subodh Lal's son went up to her and said, Ji. And she said, is your name also Kabir? And he said, yes. And she said, I'm looking for my Kabir. And then Subodh Lal came there, and that's how they kind of reconnected in Ambala. And then she mentioned to him about the problems that she was having in Pakistan, and she actually went in, she and her children went and stayed in his house for many days until the Indian government actually gave her a position or a place to stay where she could at one university and then another. So it was really heartwarming to see, because you know, for Fehmida Khala, she loved Pakistan, but she also loved India. And I think that was really very much part of her identity. And I think Farhad Rizvi in India, who was at JNU at the time, was also talked about how it was Amrita Pritam who got Fehmida Riaz the sanction from the Indian government, who talked to Indira Gandhi and got her to stay in India. And she was there for like 7 years. So, basically, then I got to know her slightly as an older person when I was slightly older, when she came back from India, and it was so scandalous because she was such a traitor, and she was only able to come back when Benazir Bhutto's government came into power and invited her back and gave her a place. And then, of course, politics in Pakistan, the minute Benazir's government was overthrown, Fehmida Riaz was ousted from her job as well, and when Benazir Bhutto's government came back, she was given a job again. And it is so sad, actually, to see how poets and writers and people who, you know, jinke dil mein logon ki ka dard jo hai, wo hota hai. People who have the pain of the people in their hearts,
how they are treated compared to those who caused that pain. She was, when my father passed away, she called him Sarwar Bhai. Like I said, they always shared cigarettes, we always tried to stop them, unsuccessfully, always. And then I've really come to the conclusion that, kya farak padta hai, like So, when he passed away, we had a reference for him because my father led the first student movement in Pakistan, the Democratic Students Federation, that led the students movement in the 50s, the first nationwide student movement. BSF had started earlier, but this was the first nationwide students movement. And Fehmida Khala was very inspired by that. Jalib was one of the early, he was a high school student at the time when they started that. And we had this reference at the Arts Council of Karachi. I see friends here from Karachi, so you would know. And I think some of you, I don't know if any of you were there, but in January 2010, we had kind of a big event where we commemorated the those who were still alive from the Democratic Students Federation movement. And Fehmida Khala recited her poem at that event, called, which many of you must be familiar with, Parvarshe Muskarao. And she had written that poem for Parvarsha Bangash, some years earlier when Parvarsha Bangash's father had passed away, and she was saying, what have we suffered for, we the children, and I call us the leftovers, the children of the left, the leftovers. So Parvarsha, myself, we're the leftovers, and Parvarsha was very sad after her father died because she was like, what are we left with? And Fehmida Khala wrote this really amazing poem for her. Can we show that? Janaka Fehmida Riaz Sahib. Aap ko taaleen taaleen hai. Aapne apni shayari mein hamesha waqt ko, aadat ko, sitam ko aur jabr ke khilaf aawaz uthai. Main bahut shukrgozar hoon ke aap tashreef laaye aur wo apna kalam aapke samne pesh karenge. Janaba Fehmida Riaz Sahib. Indiya mein ye nazm pesh karti hu, iska unwan hai Parvarshe Muskurao. Parvarshe कॉम्रेड अफजल बंगश की साहबजादी है. अफजल बंगश का ताल्लुक मजदूर किसान पार्टी से था. जब ये मुझसे मिली तो बहुत रो रही थी, कहने लगी कि उनके इंतकाल के बाद मिली, कह रही थी कि आपा बाबा की तो सारी ज़िंदगी बस यूं ही ज़ाया हो गई. मेरे दिल पर बड़ी चोट सी पड़ी. मैंने एक नज़म लिखी परवेशे मुस्कुरा. मगर ये नज़म सिर्फ परवेशे के लिए नहीं बल्कि नई नस्ल के लिए हो सकती है और बीना के लिए भी, जो आज सरवर भाई की और दूसरे लोगों की याद में ये महफिल मुनक़द कर रही है. यूँ है, आंसुओं की चिलमन से झांकती हुई बेटी, क्यों उदास होती हो, किस लिए समझती हो, थी तुम्हारे बाबा की जहद जिंदगी सारी एक का विषय बेसूद, क्योंकि लोग कहते हैं. आंसुओं की चिलमन से झांकती हुई बेटी, क्यों उदास होती हो, किस लिए समझती हो, थी तुम्हारे बाबा की जहद जिंदगी सारी एक का विषय बेसूद, क्योंकि लोग कहते हैं. लोग सच नहीं कहते. तुम मेरे गले लग जाओ, आओ मिल के हम सोचें, झूठ क्या है और सच क्या, भेद है कोई गहरा हम कलक जो आया है, जिंदगी का ये इसरार कौन बूझ पाया है, आदमी की आंखों में कैसे ख्वाब उतरते हैं, उनके सिद्क पर इंसान क्यों यकीन करते हैं, एक अधूरे खाके में अपना खून दिल लेकर कैसे रंग भरते हैं,
एक अंधेरे रास्ते से शोला सा गुजरते हैं जैसे एक रवा बशर इस तरह के एक इंसान थे तुम्हारे बाबा भी सोचते थे क्या आखिर बस यही कि धरती पर मुफलिसी के पंजे में भूख के शिकंजे में खल्क तिल बिलाए क्यों सिर्फ चंद लोगों के ऐश का है सामा क्यों हर खजीना धरती का किस लिए सदा महरूम जो नमक है सागर में जो पसीना धरती का क्यों ना आए दुनिया में जिंदगी जो सबकी हो वो खुशी जो सबकी हो जब्त जोश गिरिया से कांपती हुई बेटी अपनी भीगी आंखों से तुम जिधर नजर डालो जिंदगी का हंगामा है उसी तरह बरपा इस हसीन धरती के दिल में जो खजाने हैं इस सुनहरे खोशे में जिस कदर भी दाने हैं इस कदीम दौलत की मुश्तरक विरासत पर खल्क की मुशक्कत पर सिर्फ चंद लोगों की जो इजारादारी है उसकी जंग जारी इन तवील राहों पर कितने लोग गुजरे हैं ढूंढने से भी जिनके नक्शे पा नहीं मिलते हाँ कोई कोई इंसान खाक से उठा ऐसे जैसे जागती हो आग जैसे गूंजता हो राग आसमां की वुसत में जैसे एक रवा मशर लम्हा भर चमकते हैं रास्ते के पेच और खम जिनकी रोशनी में हम एक किताब पढ़ते हैं या किसी हथेली पर ढूंढते हैं एक रेखा एक अंधेरे गोशे में फिर से देख लेते हैं कोई सरनिगुम हसरत कोई गुमशुदा अरमां हाँ कोई कोई इंसान थे तुम्हारे बाबा भी इस तरह की एक हस्ती देश देश बिखरे थे उनसे दूसरे कितने इस तरह रहे ताउम्र सोखता तनों के गिर्द रोशनी का हाला है शानदार माजी का आज तक उजाला है और तुम्हारे मिजगा पर कांपता है कांसू जिसमें है नेहा पर तो उस नए उजाले का कल जो आने वाला I don't have anything else to say beyond that. So there's so much more, and I'm looking forward to hear other people. Thank you so much. I will ask Raza Rumi to come and join us here. And we all know who Raza is. He's a journalist and a writer, and he's the editor of Naya Daur also, and is a visiting faculty at Cornell University. He's a very good friend, and he actually is the motivation behind today's program. He was passing through, and we decided to put this together, and I'm so glad we did. First of all, thank you so much for doing this, Tairapa, and for everyone for showing up at a short notice. One problem, I should have gone first, because a lot of what I wanted to say has already been said by Dr. Shaila, and then and I can't match Hassan Mujtaba's eloquence and beautiful presentation on Fehmida Apa's poetry. So Bina called her Fehmida Khala, I called her Fehmida Apa, and part of the reason that we organized this reference was that, you know, wo Fehmida Apa guzar gayi, main to यहाँ था और मौजूद नहीं था पाकिस्तान में तो वो जब मैं गया भी तो हमने कोशिश की कि वहाँ पर कुछ ऑर्गेनाइज करें लाहौर में लेकिन वो मिल नहीं रहते स्पीकर्स और वो जगह वगैरह सब कुछ करना पड़ता तो वो एक कलक सा रह गया था तो वो और फिर ताहिरापा ने एकदम जो है उनकी शायरी को ट्रांसलेट करना शुरू कर दिया रोजाना धड़ाधड़ नज़्म जो है वो मेरे ईमेल इनबॉक्स में आ रही थी तो मैंने कहा ये कुछ सितारों की चाल है
कि सब कुछ जो है वो एक तरह से वो गर्दिश कर रहा है. तो फहमीदा आपा जो है वो आपने उनकी जिंदगी के बारे में तो सुन लिया, डॉक्टर शैला ने सारी उनकी ज़माने हयात जो है वो बयान कर दी है. मैं उनको आज से तकरीबन 18 साल पहले मिला था. तो उस वक्त मैं जर्नलिस्ट नहीं था और ना ही कोई ऑथर था, बल्कि छपा भी नहीं था उस वक्त. तो मैं एशियन डेवलपमेंट बैंक में काम करता था और वो मेरे एक दोस्त के रेफरेंस से आई वहाँ पर. वो अपनी वो चलाती थी पब्लिशिंग हाउस जिसका जिक्र किया शैला ने, और वो जहाँ पे इनके मज़ामीन भी छपे. तो उसके लिए वो ग्रांट्स वगैरह ढूंढती थी कि उसको सस्टेन करने के लिए. वो बहुत ही ज़बरदस्त इदारा था. ख़वातीन अदीब जो हैं और ख़वातीन नकाद जो हैं और ख़वातीन के मौजूआत के ऊपर ख़ुसूसन उर्दू अदब में जिस तरह से ख़वातीन को ट्रीट किया गया है, चाहे वो इकबाल हों, क्लासिकी शायर हों, असर हाजिर के शायर अदीब हों, तो वो चुन चुन के उनकी क्रिटिक्स छापती थी. और वो ऐसा काम हुआ ही नहीं, उनके बाद वो बंद हो गया इदारा. तो बहरहाल वो ग्रांट वगैरह का हुआ तो वहाँ पर हमारी बातचीत का सिलसिला स्टार्ट हुआ. बस एकदम वो आप समझिए कि कुछ वो एक दिल के तार से मिल गए और उसके बाद से हमारी बहुत गहरी दोस्ती जो है वो इन तमाम सालों में बरकरार रही. और बल्कि मैं उसके बाद फिर चला गया वहाँ, पाकिस्तान से फिलीपींस चला गया, तब भी मैं आता था और हम मिलते थे. और ये वही ज़माना था कि वो रूमी का कलाम जो है वो पढ़ी थी और भी इंतहाई एक्साइटमेंट के आलम में उन्होंने कहा कि देखिए रूमी तो एवोल्यूशन के बारे में डार्विन के ख्यालात से मिलते जुलती बातें हैं और वो ग्रीक जो है थॉट उससे भी वाकिफ थे, वो रोमन्स के की बातें कर रहे हैं, वो साइंस की बातें कर रहे हैं. तो वो अपनी तरफ से जो है उनके लिए एक बहुत बड़ा एक बाब जो है ज़िंदगी का वो खुल रहा था. और फिर हमने सफ़र भी किया इकट्ठे, हम टर्की गए दो हफ्ते के लिए और वहाँ पर जहाँ जहाँ रूमी की जाए पैदाइश उनका पैदा तो वहाँ नहीं हुए थे, जो उनका मदरसा था या उनकी जो मुख्तलिफ जगह थी, उन्होंने ये भी कहा कि देखिए ये वो एक मकाम है रूमी, वहाँ पिकनिक मनाने जाते थे, हम भी पिकनिक मनाएंगे जाकर. तो इस तरह की बहरहाल बहुत सी चीज़ें वह हमने की और वो साथ साथ अपनी जो है वो शायरी भी सुनाती रहीं. और जितना कुछ मैंने उनसे सीखा है, मैं यकीनन ये कह सकता हूँ कि मैंने ज़िंदगी में किसी शख्स से इस कदर जो है, और न सिर्फ अदब और शायरी के हवाले से नहीं, बिलमूम एक ज़िंदगी के नज़रिए के बारे में. और उनका असर और उनकी इंस्पिरेशन इतनी गहरी थी कि फिर मैंने यूँ समझिए कि 2008 में मैंने अपना करियर ही बदल लिया और मैंने अपनी नौकरी छोड़ी और मैं वापस आ गया पाकिस्तान में और मैं एक अखबार के साथ मुंसलिक हो गया और लिखना स्टार्ट किया और वगैरह वगैरह. और वो इस पूरे अमल में, इस पूरे प्रोसेस में वो उनकी बहुत ज़्यादा मुझ पर यूँ समझे इनायतें, मेहरबानियाँ और इंकरेजमेंट जैसे कहा जाता है, क्योंकि आपको नहीं पता होता कि आप जो लिखने की काबिलियत है या इस्तेताद कितनी है और आपको फीडबैक मिले वो भी फहमीदा आपा से. देखिए अभी जिक्र हो रहा था उनकी शायरी का और मैं भी कुछ उनकी नज़में पढ़ना चाहता हूँ, मगर वो एक उनसे ज़्यादा वेल रेड शख्सियत मैंने नहीं देखी. मतलब जो उनकी उर्दू में, अंग्रेज़ी में और तराजू की बात की डॉक्टर शैला ने, तो उन्होंने तीसरी दुनिया के अदब का कोई ऐसा फन पारा नहीं था जिसको उन्होंने तर्जुमा ना किया. और वो सब चीज़ें बिखरी हैं मुख्तलिफ मज़ामीन जो हैं रिसालों में, अखबारों में, और वो भी जमा होने का बहुत ज़्यादा उनका काम है. बल्कि मैं उन्हें कहता था आप जमा करें, तो वो कहते थे नहीं ये तो कोई और करेगा, ये तो मैंने तो लिखना था, मैंने तो कर दिया, आगे जो है मुहक्कीकीन या नकाद जो है वो ये काम करेंगे. तो उन्होंने इस कदर जो है फरुखजाद की बात हुई उसकी शायरी, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा उस पर लिखा भी, तर्जुमे भी किए. लेकिन तीसरी दुनिया के जो लातिनी अमरीका के अदीब जो थे, शायर थे, अफसाने थे, उनको भी उन्होंने उर्दू में ढाला ताकि उर्दू के जो रीडर्स हैं वो वाकिफ हो सकें कि दुनिया की और जगहों पर क्या लिखा जा रहा है और क्या बातें कही जा रही हैं. और वो खुद भी बड़ी एक्साइट होती थी, हर बार वो एक नई चीज़ डिस्कवर करती थी. बल्कि जब वो आखिरी बार यहाँ भी आई हुई थी और डॉक्टर शैला के साथ ही मेरी उनसे मुलाकात हुई डीसी में, और वहाँ यहाँ भी उन्होंने कहा कि मुझे किताबें बताओ कि कौन सी, हालांकि उनकी तबीयत इतनी ठीक नहीं थी, लेकिन मुझे किताबें बताओ कि मैं क्या पढ़ूँ. तो फिर मैंने जल्दी से एक लिस्ट बनाई उनके लिए और वो उन्होंने किताबें खरीदी, पढ़ी और मुझे फ़ोन पे कहा कि नहीं ये मुझे वो ये पसंद नहीं आया, ये पसंद आया. और उसका बाकायदा तक जो है
एनालिसिस किया, लेकिन ये सारी तो मैंने इसकी इब्तदाइया दिया कि मैं उनका जो है जाती एक अंदाज से जो ताल्लुक रहा है, और मुख्तलिफ औकात में फिर मैंने उनको बहुत इनक्रेज किया कि वो इस्लामाबाद आ जाएं, क्योंकि ये वो ज़माना था कि वो उनकी जो है पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जब आई जरदारी साहब की, तो तीसरी गवर्नमेंट में उनको उन्होंने कोई खास जो है पूछा नहीं। पहली दो गवर्नमेंट्स में तो उनको नौकरी दी, फिर उसके लिए हमने काफ़ी वो उनको याद करवाया पीपल्स पार्टी को कि ये जो प्रोग्रेसिव शायर और अदीब हैं, कुछ कुछ हक आपका इन पर भी है, और ये वो लोग हैं जिन्होंने आपकी वजह से दृष्टांत सहे हैं। क्योंकि देखिए नवाज शरीफ के दौर में तो बाकायदा उन पर ऊपर गद्दार का लेबल लगा के टीवी पे इश्तिहार आते थे, पार्लियामेंट में उनको तकरीरों में कहा गया गद्दार। अब तो खैर नवाज शरीफ खुद गद्दार हो गए हैं शुमैया किस्मत, लेकिन ये कि उस जमाने में वो लेबल लगाते थे। तो उसके बाद वो आई और उनके पास कोई रोजगार नहीं था, ये जो बात हो रही थी मैं इस पर थोड़ी सी और तफसील में बात करूंगा। और उस जमाने में फिर वो मुश्किल से उनको वो ये जॉब जो है ये डिक्शनरी बोर्ड वाली जिसका जिक्र हुआ पहले वो मिली, और उसके ऊपर से एक हमारे चीफ जस्टिस साहब थे इफ्तिखार चौधरी, उन्होंने आके वो उन्होंने कहा कि वो बदलेंगे दुनिया को। तो उन्होंने सबसे पहला काम ये किया, उन्होंने कहा कि 65 साल की उम्र के ऊपर जो लोग हैं वो गवर्नमेंट की नौकरी नहीं कर सकते, और बेचारी फहमीदा आपा की वो नौकरी भी गई, वो नौकरी भी गई। और वो इस कदर परेशानी के आलम में रहती थी कि इतनी स्ट्रेस में, ये तो अभी देखिए ना तारीफ हो रही है तौसीफ हो रही है, तस्वीर और वीडियो हम देख के महसूस हो रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि पाकिस्तान में लिखारियों और अदीबों और शायरों और आर्टिस्ट की जिस बहिमाना तरीके से तजलील होती है और जिसका वो जिक्र भी नहीं कर सकते, क्योंकि एक सेल्फ रिस्पेक्ट जो होती है, एक जो अपना आप भरम भी रखते हैं कि आप नहीं वो क्या है कि दुनिया के सामने तमाशा नहीं करते। और फहमीदा आपा की मुस्तकिल ये एक तगोदा होती थी, क्योंकि वो सोल ब्रेड विनर थी अपने घर की। अब ये भी एक अजीब गरीब बात है कि वो उन्होंने जिंदगी भी ऐसी गुजारी कि वो फेमिनिस्ट प्रिंसिपल्स जो हैं उसके साथ शी वाज द प्रोवाइडर ऑफ द हाउस। तब बिजली का बिल आ गया 30,000 रुपया, पानी का बिल आ गया, पाकिस्तान में तो ऐसी चीजें भी होती हैं किराया और ये और वो, और वो हर वक्त उसके लिए। फिर वो ओयूपी में शुक्र है कि उनको अमीना सैयद साहिबा जो है उन्होंने बिलाखिर जो है वो उन्होंने वहां पर उनको एम्प्लॉयमेंट दी, बाद में उनको सारे बेनिफिट्स भी दिए हेल्थ का भी वगैरह वगैरह। शुरू में वहां भी वो डेली वेजेस पर काम कर रही थी। अब वो भी मैं हैरान हो गया कि पाकिस्तान की और जनूबी एशिया की बल्कि यूं समझिए कि दुनिया के अजीम तरीन शायरात में से एक शख्स जो है वो डेली वेजेस पर काम करेंगे, जिस दिन वो दफ्तर नहीं जाएंगे उस दिन पैसे नहीं मिलेंगे। तो बहरहाल वो फिर अमीना आपा ने बाद में उसकी वो उनका कॉन्ट्रैक्ट बदल दिया, और वाकई में उनकी वो काबिल तहसीन बात है कि अमीना सैयद ने उनका आखिरी वक्त तक जो है वो साथ भी दिया और उनको एक रिस्पेक्टेबल जो है वोकेशन दी। लेकिन फहमीदा आपा ने जिस वो अजाब से वो अपनी किया स्ट्रगल किया, और बिल्कुल वो अपनी स्पिरिट नहीं डाउन हुई उनकी, इसी के उसके बावजूद वो लाइवली थी, मजाक भी करती थी, हंसती भी थी, लिख भी रही थी, और ये बड़ी कमाल की बात है, यू हैव टू बी एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी पर्सन टू अचीव दैट यू नो एंड टू हैव सच अ स्ट्रॉन्ग फेथ इन योर सेल्फ एंड योर एबिलिटी एंड योर क्रिएटिविटी एंड पॉजिटिविटी इन लाइफ। और इसको वो हरदम उनकी आप शायरी भी पढ़े, अभी बीना भी कहती थी उनको पाकिस्तान से मोहब्बत थी, बिल्कुल थी, वो हमेशा ये कहती थी कि भाई यही हमने रहना है। और वो एग्जाइल का जो पूरा वाक्य हुआ डॉक्टर शैला ने बड़ी तफसील में आपको बताया कि वो एक आवाज के नाम से रिसाला निकालती थी जिसके ऊपर जनरल जियाउल्लाह के मार्शल लॉ के खिलाफ जाहिर बात है सुख मजामत जारी थी, और वो उन्होंने एक उसमें इशू जो था उसके ऊपर उनकी पेशी हो गई, उनके ऊपर ट्रीजन का मुकदमा लग गया और 3-4 और मुकदमे उनके ऊपर बन गए जिनकी सजा मौत होती है, एंड शी हैड नो चॉइस। और वो पता नहीं रातों रात अपने बच्चों के बाद में खैर उनके वो निकले सारे आहिस्ता आहिस्ता करके वहां पहुंचे इंडिया, चूंकि वहां पे अमृता प्रीतम जो थी उन्होंने उनकी बिल्कुल मदद की, क्योंकि अमृता प्रीतम भी उनकी कायल थी, कौन नहीं था उनका कायल जो उस जमाने में और आज के जमाने में जो शख्स अदब से जो है वाकिफ है और अदब की अहमियत समझता है, वो वहां फहमीदा रियाज का जिक्र और उनका नाम और उनका मर्तबा सबके सामने जो है वो यूं समझिए आया होता है। और वो उसे वो तो अमृता प्रीतम ने उनको बाहर वहां पर वो जामिया मिलिया जो यूनिवर्सिटी है वहां पे वो पोएट इन रेजिडेंस मुकर हो गई, और वहां भी उनको खाई कोई खास पैसे नहीं मिलते, उन पर इतने दुष्नाम लगे, बस उनको कहा गया कि देखो ये इंडिया से पैसे ले रही है खा रही है और ये वो, और बेचारी वहां पर वहां भी स्ट्रगल ही जारी थी।
वहाँ भी छोटे छोटे मजामीन लिखे, कभी कोई तर्जुमा करती थी, कभी कुछ करती थी। बहरहाल वो वक्त अच्छा था कि उन्होंने बहुत कुछ लिखा। नॉवल गोदावरी का जिक्र किया जो कि हिंदुस्तान की कास्ट के सिस्टम के बारे में है, उनके दीगर उस जमाने की नज़में देखें तो वहां पर उनका जो एक पूरा कैनवस है वो और वसी हो गया। उसमें जनूबी एशिया, उसमें जो हमारी हजारों साल की मुश्तरका तहजीब और जो उसकी जो सकाफत है उसका उन्होंने बाकायदा अहाता किया गौतम बुद्ध से लेकर। और वो मतलब वो डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि वक्त कम है। तो वो सारा जो है उन्होंने ये काफी जो है दशनाम सहे, और यही वजह थी कि उन्होंने अपने जो है अपने उसूल और अपने जो यूं समझिए कि जिंदगी के आदर्श थे उनसे पीछे नहीं हटी किसी भी वक्त, आखिरी वक्त तक जो है ना। वो मतलब ये कि एक मुझे याद है कराची लिटरेचर फेस्टिवल में एक बार उनके साथ पैनल पे था मैं, तो वहां पर उन्होंने मैंने उसको कुछ ऐसा कहा, मैंने कहा कि हाँ अल्लाह करे कि ऐसा हो, तो उन्होंने कहा भाई ये खुदा पता नहीं है कि नहीं है, तो मैंने कहा प्लीज ये ना कहिए आप, हॉल भरा हुआ कुछ हो जाएगा। तो मतलब वो ये था कि बस वो सच्ची और खरी और बिल्कुल जिसे अंग्रेजी में एक लफ्ज जो कि अदब के जुमरे में भी इस्तेमाल होता है ऑथेंटिक, तो उनकी जिंदगी और उनकी जो जात और शख्सियत और जो लहजा और ख्याल थे वो बिल्कुल ऑथेंटिक रहे। और ये चूंकि आज हम इनकी याद में यहाँ पे जमा है तो मैं ये पढ़ना चाहता था कि उनकी एक बड़ी मशहूर नज्म है ताजियती करार दादे के हरफ आखिर के नाम से, कि जब उन्होंने कहा कि, तो मैंने कहा कि ये आज के मौके के मुताबिक है कि यारो बस इतना करम करना पसे मर्क ना मुझ पे सितम करना, मुझे कोई सनद ना अता करना दीनदारी की, मत कहना जोश खिताबत में दरअसल ये औरत मोमिन थी, मत उठना साबित करने को मुल्क मिल्लत, मत कोशिश करना अपना ले मत कोशिश करना अपना ले हकाम कम अज कम, यारा यारा कम जरफों के दिशनाम तो हैं एजाज मेरे, मिंबर तक खा वो आ ना सके कुछ कम तो नहीं दिलबर मेरे, है सरे हकीकत जामे निहा और खाको सबा हमराज मेरे, तौहीन ना करना तौहीन ना इनकी कर जाना खुशनूदिये मोतसिबा के लिए, मैयत से माफी ना मंगवाना दमसाज मेरे, तकफीन मेरी गर ना हो सके मत घबराना जंगल में लाश को छोड़ाना, ये ख्याल है कितना सुकून अफजा, ये ख्याल है कितना सुकून अफजा, जंगल के दरिंदे आ लेंगे बिन जांचे मेरे ख्यालों को, वो हार मेरे और मांस मेरा और मेरा लाले बदख्शां दिल सब कुछ खुश होकर खा लेंगे, वो सैर शिकम होठों पे जबाने फेरेंगे और उनकी बेहसियां आंखों तुम शायद जिसको कह ना सको वो सच्चाई, ये लाश है ऐसी हस्ती की जो अपनी कहनी कह गुजरी ता उम्र ना हरगिज पछताई। तो देखिए ये तो मैंने कहना चाहता था कि ऑथेंटिसिटी का ये आलम था कि उन्होंने कितने साल पहले उन्होंने कहा कि भाई ये मेरे लिए आप ये ना मुझे ना आप मोमिन का दर्जा दीजिए ना मुझे आप मुल्क और मिल्लत से वफादारी की सनद अता करें, और अगर नहीं कोई दफन करता तो जंगल में छोड़ाएं कि क्योंकि कम अज कम दरिंदे खुश हो जाएंगे और उनकी आंखें चमकेंगी कि एक सच्चा दिल लाले बदख्शां उन्होंने खाया है। क्या उमदा ख्याल है। आज देखिए आज हम क्लाइमेट चेंज और एनवायरमेंट की बात करते हैं और ये करते हैं और ये 1970s-80s में ऐसी बातें लिख रही थी। तो एक और उनकी नज्म है जो कि वह हमेशा मुझे जो है वो सुनाती थी, और पहली बार भी जब हम मिले तो उन्होंने जो है ना वो उन्होंने कहा कि ये मेरी नज्म थी जब मैंने ये उनकी जवानी की नज्म छोटी सी है तस्वीर नाम है इसका। मेरे दिल के निहां खाने में एक तस्वीर है मेरी, मेरे दिल के निहां खाने में एक तस्वीर है मेरी, खुदा जाने इसे किसने बनाया कब बनाया था, खुदा जाने इसे किसने बनाया कब बनाया था, ये पोशीदा है मेरे दोस्तों से और मुझसे भी, ये पोशीदा है मेरे दोस्तों से और मुझसे भी,
कभी भूले से लेकिन मैं इसे घर देख लेती हूँ, कभी भूले से लेकिन मैं इसे घर देख लेती हूँ, इसे खुद से मिलाऊं तो मेरा दिल कांप जाता है। तो एक ये ख्याल जो है, ये ख्याल ये उनकी इब्तदाई नज्मों में से है, जब ये नज्म, जब ये मैं आई थिंक 1960s में उन्होंने पहला उनका 67 में छपा था मजमुआ। और आप देखें कि वो ये ट्रांसलेशंस भी कर रही हैं ताहिरा अपा, तो ये ज्यादा सुनाएंगी भी आपको, लेकिन इनकी जो उस जमाने की नज्में थी वो उन्होंने तहलका मचा दिया। बाद में वो उन्होंने कहा कि परवीन शाकिर ने बिल्कुल, परवीन शाकिर ने खुद इसका इतराफ किया, नज्म लिखी है इनके ऊपर। बाद में फिर इनका कुछ आपस में वो तनाव हो गया, क्योंकि परवीन जब ये हिंदुस्तान चली गई, परवीन शाकिर बहुत आला सरकारी अफसर बन गई, तो उन्होंने फिर कहा कि वो कि ये लोग जो बाहर चले जाते हैं अपने मुल्क के खिलाफ बोलते हैं। लेकिन फहमीदा आपा ने जो है, आज आप देखिए कि यहाँ पर मीटू की बात हो रही है, विमेन टेकिंग कंट्रोल ऑफ देयर बॉडीज, द होल डिबेट ऑन सेक्सुअलिटी। अब 1960s में एक यंग पोएट जो है कराची में, वो जो है ना सिर्फ ये कि अपनी बॉडी को, अपनी सेक्सुअल जो प्लेजर्स हैं, अपने सेक्सुअल जो नीड्स हैं, अपने जो सेक्सुअल डायमेंशंस हैं अपनी शख्सियत के, उनको ना सिर्फ बरमला लिख रही हैं बल्कि सेलिब्रेट कर रही हैं। जब वो एक नज्म रख के, वो जब वो व्हेन शी वाज एक्सपेक्टिंग, और उस पर उन्होंने जो पूरा एक तजुर्बा है जो कि आपको जो है ख्वातीन शोरा में, बल्कि मर्द शोरा जो शायर है वहां भी नहीं मिलता, कि एक उस वक्त क्या एक एहसास क्या होता है, और उसका उसका उन्होंने बड़ा खुला उस पर उसके ऊपर भी उनके ऊपर खूब गर्मा गर्मी हुई। उन्होंने कहा बेहयाई नवाए वक्त जो था उस पर सुर्खियां आती थी कि ये कैसी बेशरम शायरा है, और जो कंजर्वेटिव शायर थे, अदीब थे, उन्होंने उनको बॉयकॉट किया, उनके खिलाफ लंबे लंबे मजमून लिखे गए, ये उनकी गद्दारी और इंडिया से बहुत पहले की बात है। अच्छा, और वो लेकिन वो बहरहाल उन्होंने जैसे कहा कि उन्होंने नहीं, उन्होंने बिल्कुल उसके ऊपर कोई समझौता, कोई तवज्जो नहीं दी, और वो अपना काम करती रही। और उसके बाद उनकी शायरी के मुख्तलिफ डायमेंशन जो है, चाहे वो सियासी मजामत हो, चाहे वो आफाकी तजुर्बे हों इंसानों के, खवातीन के, मर्दों के, चाहे वो अपनी मट्टी से एक रिश्ता हो। फिर जब उनकी वो छोड़ छाड़ कर अपने पहले शौहर को जब वापस आई, तो फिर उन्होंने कहा कि अब इनकलाब लाएंगी। फिर उन्होंने देखिए, ये वो मेरठ में पैदा हुई थी, खानदान महाजर था, लेकिन उन्होंने अपने आप को सिंधियाइज किया, जो एक बहुत बड़ी डिबेट अभी कराची में और सिंध में चलती है कि महाजर जो उन्होंने सिंधी नहीं सीखी और वो इंडिजिनाइज नहीं हुए, उन्होंने बाकायदा सिंधी जबान खैर वहां पे पढ़ी भी थी उन्होंने, लेकिन उसमें उन्होंने ना सिर्फ उसको इम्प्रूव किया बल्कि उसमें शाह अब्दुल लतीफ भिटाई जैसे एक क्लासिकी शायर की वो शायरी का उसका जिक्र हुआ कि वो उसको समझा और जाकर सिंध की फील्ड्स में हारियों के साथ उन्होंने जो है लेफ्ट की पार्टीज के बिहाफ पर, कम्युनिस्ट पार्टी पे, उनके शोहर भी एक्टिविस्ट थे, वो इनकलाब लाना चाहते थे, बदकिस्मती से ना तो इनकलाब आया, पाकिस्तान ने ना ही तकदीर बदली हारियों की, लेकिन वो और बात है, उन्होंने भारत अपना काम जारी रखा। और अपने आप को डी क्लास करना जो है, ये बड़ी जबरदस्त और बड़ी अनोखी बात होती है, बहुत कम लोग करते हैं। हमारे शायर, अदीब, कॉलम निगार, वो तो हर वक्त जो है उस जीने की तलाश में होते हैं कि कहाँ उनको कोई सफारत मिल जाए, वजारत मिल जाए, एक ओहदा मिले, नौकरी मिले। और इधर एक शायरा है लंदन में, वो बीबीसी में भी काम कर रही थी, अच्छा खासे शौहर थे, उनको छोड़कर अपने आप को डी क्लास करके हारियों और मजदूरों के साथ इनकलाब ला रही। अब ये भी जरा गौर कीजिए, तो ऐसे लोग कम ही होते हैं। और उसके बाद वो मतलब कम ही क्या, मतलब एक शाज़ो नादर ऐसे आपको कमिटमेंट मिलती है। और उसके बाद से उन्होंने फिर वो उनकी शायरी का और उनकी जो लहजे का है वो अस्लूब भी बदला, और फिर जारी बात है ज़िया के ज़माने में जो हुआ बाद में वो सब आपके सामने है। और मैं एक जो है एक और उनकी एक नज़्म है जो मैं चाहूँगा कि आपको पेश करूँ, चूँकि हम उनकी याद करें, फिर उसके बाद मैं फारिग हो जाऊँगा यहाँ से। तो एक ये उनकी ये उनकी बाद की नज़्मों में से छोटी सी है, और ये काफी हद तक जो मैं पहले जिक्र कर रहा था कि जो जो उन्होंने सहा, तुम पांव के छाले मत देखो, अब इनकी पुरसिश क्या करना, किन वीरानों से आए हैं, अब इनकी पुरसिश क्या करना, किन वीरानों से आए हैं, किस दश्त में हम सरगर्दा थे, क्या जख्म जिगर पर खाए हैं, दो बोलों की दिलजोई से जब मिसले गुलाब खिला ये दिल, दो बोलों की दिलजोई से
जब मिसले गुलाब खिला ये दिल तुम पांव के छाले मत देखो ये हमने सबसे छुपाए। तो ये उनकी जो पूरी तपस्या थी वो उसका उन्होंने हाँ निचोड़ है। और फिर आप वो अभी जिक्र हो रहा था, फिर उन्होंने ये जो उन्होंने नज्म तुम बिल्कुल हम जैसे निकले, इस नज्म का उन्वान है नया भारत। ये देखिए ना, वो यहाँ पर उनको गद्दारी के लेबर लग गए और वो केसेस बने और ये हुआ, बाद तक लोग कहते थे देखो ये तो बड़ी खतरनाक ये ऐसी वैसी है, लेकिन जब ये बाद में गई इंडिया वहां पर ये मोदी और बीजेपी की राइज हुई वहां पे भी उन्होंने देखा कि ये फासिज्म जो है मजहबी बुनियादों पर जारी है, तो ये वहां पे उन्होंने एक मुशायरे में ये नज़्म पढ़ी और वहां पे हंगामा हो गया। एक कोई रिटायर्ड कर्नल साहब ने वो उन्होंने कहा कि मैं मार दूंगा, वो डिस्ट्रप्शन हो गई और सिक्योरिटी में उनको वहां जाना पड़ा। तो ये नज्म जो है ये पढ़नी आज के लिहाज से जरूरी है। नया भारत, तुम बिल्कुल हम जैसे निकले, अब तक कहां छुपे थे भाई, वो मूर्खता वो घामरपन जिसमें हमने सदी गवाई, आखिर पहुंची द्वार तुम्हारे, अरे बधाई बहुत बधाई, भूत धर्म का नाच रहा है, कायम हिंदू राज करोगे, सारे उल्टे काज करोगे, अपना चमन ताराज करोगे, तुम भी बैठे करोगे सोचा, पूरी है वैसी तैयारी, कौन है हिंदू कौन नहीं है, तुम भी करोगे फतवे जारी, होगा कठिन यहां भी जीना, दांतों आ जाएगा पसीना, जैसे तैसे कटा करेगी, यहां भी सबकी सांस घुटेगी, माथे पे संदूर की रेखा, कुछ भी नहीं पड़ोस से सीखा, क्या हमने दुर्दिशा बनाई, कुछ भी तुमको नजर ना आई, भाड़ में जाए शिक्षा विक्षा, अब जाहिलपन के गुण गाना, आगे गड़ा है ये मत देखो, वापिस लाओ गया जमाना, कल दुख से सोचा करती थी, सोच के बहुत हंसी आ जाई, तुम बिल्कुल हम जैसे निकले, हम दो कौम नहीं थे भाई, मश करो तुम आ जाएगा, उल्टे पांव चलते जाना, ध्यान न मन में दूजा आए, बस पीछे ही नजर जमाना, एक जाप सा करते जाओ, बारंबार यही दोहराओ, कितना वीर महान था भारत, कैसा आली शान था भारत, फिर तुम लोग पहुंच जाओगे, बस पर लोग पहुंच जाओगे, हम तो हैं पहले से ही वहां पर, तुम भी समय निकालते रहना, अब जिस नरक में जाओ वहां से चिट्ठी विट्ठी डालते रहना। तो ये अभी छोटी सी मलाइया सी नज्म देखी, देखिए इसमें पूरा उन्होंने एक अहाता किया जो आज हिंदुस्तान में हो रहा है, इस वक्त हिंदुस्तान में इलेक्शन जा रही है। तकलीफ में थी क्योंकि दिखाई दे रहा था, और आज 2019 में दोबारा मोदी साहब शायद दोबारा जीत जाए, और जो वहां पर आपने देखा है लिंचिंग्स हो रही है, आज एक तस्वीर आई हुई है जेल के सुपरिंटेंडेंट ने एक मुसलमान कैदी के ऊपर वो उसका ओम का के पता नहीं किसी एक हिंदू टैटू जो है जेल के सुपरिटेंडेंट ने अपने कैदी के ऊपर वो निशान जो है वो ब्रांड कर दिया, यानी कि आप अंदाजा कीजिए। तो आज के हवाले से अब ये नज्म 20 साल पहले 25 साल पहले आज कितनी रेलिवेंट नज्म है कि भाई जो हमने हम जिस मरहलों से गुजरे जनरल जियाउल हक के जमाने में, और उसके बाहर भुट्टो साहब ने ही काम स्टार्ट किया था, ये हमें नहीं भूलना चाहिए सारा, ये अहमदियों को काफी डिक्लेयर करना और ये करना और वो करना, और जिया ने जो किया और उसके बाद से आज तक जो करें, तो वो कुछ नहीं सीखा उन्होंने अपने पड़ोस से, और आज ये वो जारी है। तो आखिर में ये जो उनकी ये जो मेरी उनके साथ एक रफाकत रही गहरी, और उसी दौरान जो है पहले उनके बेटे जो यहाँ पर अमेरिका में पढ़ते थे, और देखिए उसके लिए भी उनको ह्यूमन राइट्स वॉच ने यहाँ पर आपने जिक्र किया उनको अवार्ड मिला, और उनके लिए वो अवार्ड जारी बात है एक एजाज था, लेकिन ज्यादा अहम ये बात थी कि उनको उससे पैसे मिले जिससे उन्होंने अपने बेटे का यहाँ पर कम्युनिटी कॉलेज में दाखिले वगैरह करा के उसकी फीस के पैसे दिए, और उनका ये था कि यहाँ पर वो पढ़े बढ़े यहाँ पर कुछ वो करे, और वो बेचारा जो है बस उसकी जिंदगी इतनी थी शायद, वो डैम में गया अपने दोस्तों के साथ वो रिजर्वॉयर में टू स्विम, और ही नेवर केम बैक, ही डिडंट कम आउट। बाद में फिर उन्होंने ढूंढा
और बिल्कुल वो बिखर गई, टूट गई, एक पूरा साल जो है वो यू नो एक पाश पाश हो गई। और बड़ी बात है कि उन्होंने उसमें जो है ये जो इसमें नज़म है तुम कबीर ये इनके नए कलाम में उसी से उसी मोमेंट से है, लेकिन फिर उन्होंने अपने आप को वो जो है लख लख जो है वो अपने आप को दोबारा जोड़ा और जमा किया, दोबारा से शी रोज री इमर्ज्ड। और वो जो था उनके ऊपर वो आई थिंक ये सारा वक्त वो हो रहा था कि वो उनके बेटे का हादसा हुआ, फिर कुछ ही अरसे के बाद बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल हो गया पाकिस्तान में, और हाँ आफ्टर लिटिल वाइल, और साथ में वो उस पर फिर वो रूमी को भी तलाश करती थी, उस पर उनके जो पुराने मार्क्सी और बाएं बाजू के दोस्त थे उन्होंने कहा कि फेमिदा जो है आखिरी वक्त में मुसलमान हो रही हैं और सूफियों की बातें कर रही हैं, ये भी उन पर इल्ज़ाम लगा। फिर उन्होंने एक एक उन्होंने खत ढूंढा हजरत अली का, जो कि उन्होंने हजरत अली ने अपने गवर्नर को लिखा था, और उसमें वो अहकाम जारी किए थे कि तुमने अच्छी हुक्मरानी कैसे करनी है, तो वो ये कि तुमने इंसाफ करना है, गरीबों को प्रायोरिटी देनी है, तो वो इतनी एक्साइट हुई, उन्होंने कहा भाई देखिए हजरत अली तो काज से 1400 साल पहले इतनी ज़बरदस्त बातें कर रही है, तो मॉडर्न इक्वालिटी की और रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ की बातें, उन्होंने उसका ट्रांसलेशन कर दी, और ट्रांसलेशन करके यहाँ पे अमरीका में एक वेबसाइट पर उनकी जो ट्रांसलेटर उसने छाप दिया, उन्होंने सर्कुलेट की, उस पर फिर उनका पूरा जो उनके दोस्त और अहबाब उनके कॉमरेड्स थे, हसन मुश्तबा के भी कॉमरेड हैं वो सारे, उन्होंने कहा देखो ये तो मुसलमान हो गई है, आखिरी वक्त आ गया, तो सूफी हो गई है, सांपों को करी है, उस पर जंगे और पैसे। और फिर उन्होंने इसके ऊपर एक अफसाना भी बाद में लिखा, और वो अफसाना ऐसा था कि एक एक हाँ कि वो एक सफाई वाली जो मेहतरानी होती है वो उसको एक वो टुकड़ा मिलता है कुछ ऐसा ही था राइट, और वो हाँ और फिर उसको वो मिलता है, वो खत होता है, उसको जोड़ती है, वो पढ़ती है, उसकी वो हकीकत है उस पर आश्कार होती है। देखिए अपने आप को उन्होंने कैसे वो मदामती सूफियों की तरह उस लेवल पर ले ले आई कि वो एक एक हम्बल जेनेटर है और दिल की सफाई करके रोशनी आ गई। देखिए ना वो सूफियों ने तो इसको इंटरप्रेट कर लिया, तो वो बहरहाल वो उसको तो ये उनका आखिरी था। और फिर उन्होंने जो उर्दू लुगत बोर्ड के लिए काम किया उसमें भी उसके ऊपर भी उन्होंने इसमें उसकी नज़्म भी है कि आओ नई लुगत बनाए, जिसमें कि वो पूरा चैलेंज करती हैं कि जबान का जो है जबान का अदब का समाज का एक रिकंस्ट्रक्शन करें कि लुगत को एक सिंबल के तौर पर इस्तेमाल करके। और उस वक्त उन्होंने उसके ऊपर बड़े अफसाने भी लिखे, और जो उनका सारा वो काम जब गया था तो वो सारी उनकी किताबें और कागज उन्होंने वहां उर्दू लुगत बोर्ड में कराची में वहां पर उनका एक आर्काइव उन्होंने बना दिया। अल्लाह करे कि वो संभालने वो बंद बंद ना हो जाए जैसे कि पाकिस्तान के सरकारी दफ्तरों में होता है, तो वो यहाँ दीमक लग जाती है, तो आई होप कि वो हाँ और यहाँ चुराए जाते हैं चीजें। तो बहरहाल ये उनका सफर था सारा, और वो जारी और सारी था जब उनको इस साल उनकी अगस्त में मैं उनको पाकिस्तान में जब मैं गया हुआ था तो लाहौर में मैं उनको मिला, और एक हमने आफ्टरनून बिताई साथ में। सो बहुत बीमार थी, रंजीदा थी, और कुछ इस तरह की अजीब बहकी बहकी बातें भी करी थी कि अब तो मेरा दिल चाहता है, कभी सोचती हूँ कि खुदकुशी अच्छी चीज़ है कि बुरी चीज़ है, क्योंकि तंग थी इतनी वो अपने जो है ना जिस्त से अपने अपनी बीमारी से दर्द से सांस ना आने की वजह से। और उनकी बेटी ने कहा कैसी बातें कर रही हैं और ये वो, और उस वक्त मेरी नई किताब जो है पिछले साल वो छप कर आई, और मैंने उनसे कहा, और वो इतफाक से फिर वो लाहौर से कराची जा रही थी और अपनी वो उस आलम में वहाँ ही वहाँ पर उन्होंने बात वगैरह भी की, और मुझे इस चीज़ की एक खुशी है कि मैंने उनके साथ कुछ वक्त गुजार लिया अगस्त में, और उसके चंद ही महीनों बाद उनका इंतकाल हो गया। तो बहरहाल ये ज़ाती हमारी तो वो दोस्तियाँ और वो रफाकतें तो होती हैं, लेकिन असल तो उनकी है कि उनका जो पैगाम है, और मेरे ख्याल से भी उनकी आपने ताजापा बहुत ज़बरदस्त काम किया कि आप ट्रांसलेशन जो ये कर रही हैं, बिकॉज उनकी कुछ सिलेक्टेड काम ट्रांसलेट हुआ है, लेकिन उनका जो कॉर्पस है पूरा शायरी का और नसर का वो ट्रांसलेट होने वाला है, और वो इतना उसकी इतनी अहमियत है कि वो मैं समझता हूँ कि जो वो लोग जो कि उर्दू नहीं पढ़ते या नहीं पढ़ सकते उनके लिए वो बहुत ज़रूरी है कि वो उसका इब्लाग हो और वो उन तक पहुँचे। तो मैं एक नज़्म है उस पर मैं कंक्लूड करता हूँ, और वो अब ये भी देखिए ये भी वो मलामती ही एक बात है, इसका नाम है फहमीदा रियाज, एक शायरा। लोग कहने लगे हैं कि मशहूर हैं, कभी जी में आता है कि मैं भी मिलूं, मगर बात ये है कि मशहूर और मारूफ लोगों से मिलने की चाहत मेरे दिल में है और ना होगी कभी।
यूं भी कहने में आता है इस तरह की हस्तियों से अगर आप सचमुच मिलें तो मायूस होते हैं अक्सर. उनकी नज़में मगर मुंह जुबानी कई याद हैं, सुना दूं जो मुझसे कहें बस इतना ही काफी है. इतनी शनासाई इस शायरा से बहुत है मेरी, इनके होने ना होने से है बेनियाज जिंदगी मेरी हर सिमत फैली हुई. इस प्लेनेट अर्थ के रिसोर्सेज के लिए हो रही है जिसके अंदर वेस्ट है और जिसके अंदर अमेरिका वगैरह शामिल है. अभी मैं कैरन आर्मस्ट्रांग साहब की तकरीर सुन रही थी और मेरे जहन में आ रहा था कि ये बात दुनिया में जंग और वायलेंस खुदा पर नहीं हो रहा है, इस बात पर लड़ाई नहीं है और ना कभी हुई कि खुदा एक है या तीन है या कितने हैं या ये कि लोगों का मजहब दुनिया में हमेशा से गालिबन मेरा ये ख्याल है जंग वायलेंस तो मटेरियल चीजों के लिए हुआ है और उसके पीछे पूरा एक वेस्ट का इंपीरियलिज्म भी आपके सामने मौजूद है. स्नो का मैंने इसलिए जिक्र किया, ये एक किताब मैं समझती हूँ कि एक राइटर का ये रोल होना चाहिए स्नो में टर्की में बढ़ती हुई इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट मूवमेंट और उसके मुकाबले में जो एक वहां का बरसर इकतदार तबका जो कि कमालिस्ट है मगर कमाल के क्या कमाल अतातुर्क की क्या फीलिंग्स होंगी भुला चुके हैं लोग, अब तो वो एस्टेब्लिशमेंट है और उसके साथ यूरोपियन रेसिज्म, ये तीन फैक्टर्स हैं जो ऑपरेट कर रहे हैं और उसमें उसने जो एक नुक्ते नजर पेश किया और जो कैफियत पेश की कि स्नो में अगर आप लोगों में से किसी ने पढ़ा हो तो उसको याद होगा वो ये कि ये लोग जो कुचले हुए हैं और गरीब हैं वो अपनी इंसानियत को असर्ट करना चाहते हैं मगर उसने जो फॉर्म इख्तियार की है वो इस्लामिक फंडामेंटलिज्म की आपको नजर आ रही है. ये एक अहम चीज थी, इसी बात ने एक बहुत अच्छे लिटरेचर की हैसियत से वेस्ट को झंझोड़ दिया. So, while Asmi is doing that, I'll just read three short poems. Caution. These slumbering songs in the dreamy atmosphere, this delicate warmth of your nearness, the moon burning with some unknown desire, the cold breeze hesitant, somewhat reticent, these tangled silken strands of my thoughts, the night's yearning fragrance swaying blissfully is rising the throbbing of my heart. Oh stranger, let me blink my eyes. Passions are melting away in the panting of the night, but staring at my stealth in all directions a long way off, the lights imprisoned in the arms of the night, the hard black, ruminating, deaf streets of the city are as unchangeable as the lines of my fate. You agree that you seem to be someone I know. I heard my own voice in your songs. In the radiance of your imagination bloom the flowers whose aroma imbues my solitude with a sweet fragrance. But think, what is your connection to me? A nameless relationship, it is like a fragile strand. This enchanting, blooming night is a mere deceit. The morning is a reality which one cannot deny. Who can grasp tightly the hem of this night? Despite all our yearning, the night will pass. And then this new blossom of my desire will not be able to tolerate the harsh glare of this reality. These tiny fireflies shimmering inside our sentiments
will turn into tears in the eyes of time. These nocturnal enchantments are for the night only. The Virgin. The sky, white like heated metal, the sand like the dry tongue of a thirsty one. Thirst lies in the throat, it is in the body, in life. With my head on my knees, I am in the scorching desert. I have brought in your presence the slaughtered animal. The sacrifice that was required of me, I have made. There is a sparkle still in her bulging eyes and her black hair still drenched in blood. It was your command there be not a blemish on her. So this imperfection is unusual and not seen before. In the vast sands was absorbed all the hot blood. Look on my mantle as affixed its blot. O great God, O powerful one, O glorious and mighty one. Yes, I recited your names and then slaughtered it. May a fragment of cloud appear. May there be shade somewhere, O great God. I plead for comfort. Breath turns into fire. A drop of water for life ebbs now. Palestinians, after being moved by the civil war fought by the Palestinians, the force of sorrow has made the Palestinian insane. Having shattered the bosom of this dilapidated honor, pushing his own nails into his neck, he has filled his hand with his own blood. His own corpses, his murderers, his grave, his own shroud, his own shirt, the hand his own, his palm his own mouth. Yes, this is it, yes. This is the state of madness. It was an orphan land, driven out from the world, helpless, innocent, suffering from a surprise attack on the night of conspiracies, surrounded by enemies and fighting courageously a war, stayed alone within the circle of companions, suffering all the assaults of enmity and friendship. Blood kept flowing from his wounded skull. His heart kept uttering something to the heart of the world. His brain split in two in the end. His wine glass was shattered into fragments. Ah, but a burden weighs on every night's comfort, on the taunts and abuse sent from these places of refuge. In the distance, the cry of someone thrashing his head. The force of sorrow has made the Palestinian insane. Thank you. Thank you very much. But somebody who I got to know as Fehmida Apa, because she was very good friends with my sister Ummo. Though my connection to Fehmida Apa came through my love for Maulana Rumi. So my deepening of affection, because main yahan angrezi mein padh rahi thi, and actually she took a verse that I had in English, used it for her daughter's wedding invitation card. She asked me, "Rumi ka tum angrezi mein batao," and she put it on the card for that. But I think it was after her son died, that breathing, going in through the pain and suffering, jo kehte na dil toot ke roshni hai, to khud hi pehle se hi roshan, but ek aur experience jo Maulana Rum ka hua with her translating. So I spent a few nights recording her as she was being inspired and doing the translation. To haath to it would get tired, but say, Fehmida Apa, Farsi mein karke, ya aap Urdu mein keh rahi hai ya Farsi mein? She was mazak ura hai, are aap puch rahi ki Zulaikha kaun hai? I said, hey, I'm recording you, I want your Farsi and then the Urdu. So it's more than an hour, but I'm not going to put it all on. What I thought I wanted to do of hers was just introduce what this book, I don't know, that Raza Rumi was very involved with, I think, in helping create the publishing of it. तुम उससे उनकी जब मुलाकात हुई, शायद तुम रूमी को जानती हो? मैंने कहा, हाँ भाई, हमारा रूमी. शे नहीं भाई, रजा रूमी. मैंने कहा, अच्छा, रजा रूमी. अरे, यू हैव टू मीट हिम. तो उनकी दोस्ती मेरी मौलाना रूम से लेकर रजा रूमी तक, द कनेक्शन वाज फहमिदा रियाज.
So when she went through a very difficult time, and I know the kind of love, meri apne behan se mohabbat, it became a, you know, hamare khandano mein hota hai na, ki ek dost ban jata hai, sab pure khandan ka dost ban gaya, just like Tara Appa is for me. Put together this translation of Maulana Rum and this work because of Hummo. And then she dedicated this whole book to her, saying, Pyari Hummo ke naam, Sagar Bakaf Sar Mein Nasha, Chehra Liye Khurshid Sa. So she was just a happy person who made Fehmida Appa happy. Ek mohabbat thi, har tarah ki support, hamare ghar mein khana, peena, smoking as well. But so there are certain poems of her that deeply moved me. So I just want to read. Because we have the song, if we can play it. Shazia ye sunke bilkul hal mein chali gayi. She took the CD from me, which I got back just earlier this afternoon. Copies bana do, right? And I think, you know what, it resonated with me because I think we always do this. We may have har cheez ke hum but wale hote. Even our religions become our own idolatry, our sense of identity. So yehi kehte hain na ki jo hum likhte bhi hain, we begin to idealize it. So inki ye jo Maulana Rum ka tha, it really touched me. Nakash hoon but ghar hoon, but roz banata hoon. Piglata hoon sab, tujhko jab samne paata hoon. Sau naksh banata hoon, jaan dalata hoon usmein. Surat teri jab dekhu, har naksh jalata hoon. Kya tu mera saaki hai, ya dushmane zirak hai. वीरा इसे कर डाले जो घर भी बनाता हूँ तो दरअसल घर तो कहीं और है तो जो घर भी बने ताकि वी कीप सर्चिंग दैट्स हाउ आई अंडरस्टूड इट जा मेरी गली तुझ में जा मेरी भुली तुझ में रस बस गई यू तुझ में हाँ जा मैं तेरी खुशबू सीने में लगाता हूँ ये खाना है आबो गिल तुझ बिन है खंडर जैसा या इसमें तरा ऐ जा या इस या मैं इसे घाता हूँ कि भाई कम इन मी जो पूरी अवेकनिंग की जो बात है ना आई फाउंड हर अंडरस्टैंडिंग ऑफ दिस जो कुछ भी मैंने सूफीज्म का पढ़ा था थोड़ा बहुत मैंने कहा जिस तरह से फहमीदा आपा टुक द स्वीटनेस ऑफ इट एंड हैज बीन एबल टू स्प्रेड द फ्रेग्रेंस ताकि उनके जब आप पढ़ते हैं उनका कलाम तो यही एक और है बहुत जिस जब हम यू नो ऑल वी ऑल ब्रोकन हार्टेड बिकॉज दिल टूट के रोशनी आती है योर हार्ट गेट्स बिगर राइट यू कैन फील द पेन ऑफ अदर्स एंड येट यू कैन बी सो एंग्री लाइक शी वॉज द लॉसेस व्हाट शी वाज सीइंग शी सेड मैं वो शबे सयाह हूँ माँ से जो खफा हुआ मैं वो गदा हकीर हूँ शाह से जो खफा हुआ था वो यगाना मेहरबान मेहरबान घर की तरफ पुकारता मैं वो बहाना साज हूं राह से खफा हुआ कि भाई ये रास्ते में जाना इतना मुश्किल है अपने निगार के लिए आह मैं बेकरार था अपने निगार के लिए आह मैं बेकरार था फिर भी ना मैंने आह की आह से खफा हुआ ये आई मीन दिस इज द वंस दैट मूव्ड मी एंड आई जस्ट वांटेड टू ये था Last one I wanted to, before I'll end off with her own poem and music if you want. ये तो वो झूम झूम के गाती थी दरअसल you know when I have her recording of it I don't know if I'll be able to capture it. बेजात कर दे जात को शरबत बना दे नीश्त को ले साथ हर बेजात को खैरात दे दरवेश को चीजी बदा दरवेश रा चीजी बदा दरवेश रा was the Farsi that she would enjoy. She would do it in Farsi. And then in the Urdu. So Tara Appa will have to do the Urdu and then the English, inshallah. Kazi Sharaf Isha ko, Pur Noor kar Afaq ko, Sab par jhadak taryaq ko, Khairat de darwish ko, Rukh se tajalli mah le, Miski atai shah le, Bas hum ko bhi हमराह ले खैरात दे दरवेश को कि हमको भी साथ लें मैं की तरह जलवा तेरा महके माँ के तरह माँ की तरह जलवा तेरा करता है गर इश्क आशना
मुझ पर सितम है क्यों रवा खैरात दे दरवेश को दरवेश का क्या है निशान जान ओ जबान दरफिशां नेचा को सद पारा कबा खैरात दे दरवेश को माई फेवरेट आदम भी तू और दम भी तू ईसा भी तू मरियम भी तू तू राज है महरम भी तू खैरात दे दरवेश को हर तल्ख को शीरी किया हर कुफ्र तूने दी किया हर खार को नसरी किया खैरात दे दरवेश को ए जाने जाना ना मेरे ए कुफ्र ओ ईमां मेरे सुल्तान सुल्ताना मेरे खैरात दे दरवेश को मैं आज शम्मा क्या करूं इस नूर पर उठता फिरूं या इश्क पर जान बहार दूं खैरात दे दरवेश को मैं आज क्यों ने यूं करूं यकबारगी दिल खूं करूं इस काम को निपटा ही दूं खैरात दे दरवेश को इस ऐब में तू है मछली है या नाग है तू खुद बता दे क्या है खैरात दे दरवेश को जाको अदम में फूंक दे क्योंकि सनम भाती नहीं तू मुख्तसिम ए मुख्तसिम खैरात दे दरवेश ये जो मस्ती के आलम में शी रिकॉर्डेड सो आई एम गोइंग टू कैप्चर वो जो उनका वो है फारसी और उर्दू का ये उर्दू बहुत कम छूके गई है लेकिन हमारा बहुत मजाक उड़ाती थी So when she came last night to NYU, she talked about her 8 minute Nusrat Abhinav Ankarna. So she talked about her experience of translating Rumi, and she said that she had to sing him in order for her to be able to translate. And when she sang him, hummed him rather, she said that the Urdu version dropped on her like an inspiration. She was right here. This is what she's actually reading now. But that's the way she reads, and you know, she's humming it. But this is what she told us. That this is how the translation happened, and it wasn't something that I could control. It was just happening, but I had to hum it. So it's very interesting that was such an integral part of it, and that. She's right, she was sitting yes, right there. And I just want to say, I want to thank you, Tarapa, because when I was here, you guys called me, and I called you, I said, look, I'll bring you a Rumi ka kalam. Where will we study? So I called you, we raised money for her. It was 4 days, we had 30 people come, and she came in looking like a flower and a rose, safed jode pehen ke baalon mein phool laga kar. Haan, woh to khair. So this one, sabse kare. This is not the home recording, this is the yahan ki. Makhan ga kune dandane ma surma kashe chashma ne ma e chashme ja ra tutiya e shahe jis mo ja mere ae rona de danda mere mere daanton ki rona ae mehboob tu mere daanton ki ae rona de danda mere aankhon ke meri सुरमकश है चश्मी जाके तू दिया ए मेरे जलाल खजल इश्कत जखूने मा बहे चूंदी दमत में गुफ्त दिल जावल कजा जलाल से है न खजल इश्क मेरे खून हर देखा तुझे दिल ने कहा जाउल कजा जाउल कजा मांगुए सर गर्दान तो अंदर खमे चो गाने तू गे ख्वाने ये शुसुए तरब गे राने ये शुसुए बला हम गेन सर गर्दान तेरी चो गा के खमे ने सदा चाहे बुला सुए तरब या फेंक दे सुए बला ये जाने बेखाबश कशी ये सुए असवाबश कशी ये जाने बेशरे बका
janibi dashti fada ye khwab mein le jaye tu batlaye ge unke sabab ye janibi shere baka ye janibi dashti fada ye shukriya mola kunat ye ahwa vela kunat ye khidmat lela kunat ye mast majhoone khuda ye midhati mola kare ge ahwa vela kare ye khidmat lela kare ye mast majhoone khuda khara to paida kar dai majnu sheda kar dai ye aashiq ganje khala ye aashiq rooi diya paida kiya is jaan ko majnu kiya sheda kiya ye aashiq kunje khala ye aashiq rooi diya ye qasd taaj zar kudrat ye khaak ha bars kudrat ye khishra qasr kudrat ye dil ko pooshat chungda ye rund dali taaj wo ge sar pe dali khaak wo ge ban gaya wo paadsha ge ban gaya uski gada tufaan darakhta mat kazu ke se buruyad ge kadu tufaan darakhta mat kazu ge se buruyad ge kadu ge zehr ruyad ge shakar ge dard ruyad ge dawa si bur kadu jisme uge turfa shajar tu ne diya hai zehr isme aur shakar hai dard isme aur dawa ye sara insaan ko describe kare insaan ko dard isme aur dawa جویے جایا کندروں گیا برانی گے خون گے بادرائی لالگو گے شیرو گے شہد شفا This is the human being جس کے اندر جو ہے وہ یہ سب چیزیں ہیں کیسی عجب یہ نہر ہے پانی بھی اس میں خون بھی اس میں شراب لالگو aur dood aur shehte sukha wah wah kya translation hai ye